कैलाश पर्वत के शिखर पर, जहाँ शांति और दिव्यता का मिलन होता है, वहाँ से एक महान कथा शुरू होती है। यही निवास करती है देवी पार्वती, शक्ति, प्रेम और सृष्टि की रूपिणी। अपने स्नान के हल्दी के लेप से पार्वती ने अपने हाथों से एक बालक का निर्माण किया और अपने प्राणों से उसे जीवन दिया। वह बालक तेजोमय था, निर्मल और शक्तिशाली, एक ऐसा पुत्र जो जगत का रक्षक बनने वाला था। यही थे गणेश। एक दिन जब पार्वती अपने स्नान के लिए जा रही थी, उन्होंने कहा, मेरे प्रिया पुत्र, इस द्वार पर खड़े रहो। जब तक मैं अंदर हूँ, किसी को भी अंदर मत आने देना। छोटी सी दांदा लेकर बालक गणेशा प्रतिज्ञा कर खड़े हो गए। उसी समय कैलाश के नाग महादेव अपने आंगन में लौट आए, पर जो द्वार पर खड़ा था उसने रास्ता रोक लिया। छोटे शरीर का बालक पार अटूट संकल्प के साथ शिव को रोकने खड़ा था। सारे देवता चकित हो गए। तनाव बढ़ता गया। आसमां बिजली की चमक से जगमगा उठा। एक ही पाल में दिव्या शक्ति गरजी और बालक भूमि पर निश्चला हो गिरा। उसके हाथों से दांदा फिसल गया। तभी पार्वती देवी बाहर आई। अपने प्रिया पुत्र को निश्चला देख उनकी चीख से कैलाश कांप उठा। उनकी आंखें आंसुओं से भर गईं और शोक का साया पूरे जगत पर छाने लगा। शिवा ने करुणा और कठोरता दोनों के साथ आदेश दिया, मेरे गानास, सारी पृथ्वी को खोजो। जिस पहली उचित जीव के स को पाओ, ले आओ। इसी से इस बालक को नया जीवन मिलेगा। गानास पृथ्वी पर घूमकर लौट आए। उनके हाथों में एक गज का दिव्या स था, पवित्र वस्त्रों में लपेटा हुआ। पार्वती उस दृश्य को देखती रही। दिल में आशंका और आशा दोनों थी। शिवा ने अपनी दिव्या शक्ति से गज का स गणेशा के शरीर पर स्थापित किया। प्रकम्पित ऊर्जा से कैलाश जगमगा उठा। आसमां से पुष्पों की वर्षा होने लगी। देवलोक में आनंद के नाद गूंजने लगे। मैल मैल कर बालक ने अपनी आंखें खोली। उसकी सूंड हिली। जीवन एफआईआर से लौट आया। पार्वती अपने पुत्र को गले लगाकर रो पड़ी, इस बार खुशी के आंसुओं के साथ। और शिवा ने घोषणा की, ये मेरे पुत्र गणेश होंगे, विघ्नहर्ता, सबसे पहले पूजित होने वाले भक्तों के रक्षक। इस प्रकार जन्म हुआ जगत के प्रथम वंदनीय श्री गणेशा का।